અમદાવાદના ચાંદખેડા ખાતે આવેલું છે ન્યુ સીજી રોડ અને ન્યુ સીજી રોડ ની પાસે આવેલા ફોર્ડી સ્કવેર ની અંદર એક ઓફિસ ની અંદર જોબ કરતો એક એચઆર ને તેના જ માલિક દ્વારા ઢોર માર મારવામાં આવ્યો ખૂબ જ નિર્દયપૂર્વક તેને માર મારવામાં આવ્યો સમગ્ર પરિવાર ચાંદખેડા પોલીસ સ્ટેશન ખાતે પહોંચ્યો છે સવાલ એ થાય કે શું દારૂના નશામાં ધૂત આ વ્યક્તિએ તેને માર માર્યો છે અથવા તે માનસિક રીતે તેને કોઈ તકલીફ હોય આ પ્રકારના દ્રશ્યો જે છે તે સીસીટીવી ફૂટેજ જોઈને લાગી રહ્યા છે આપણે સીસીટીવી ફૂટેજ પણ અમે બતાવી રહ્યા છીએ કયા પ્રકારથી તે આજે પ્રિયાંશુ નામનો જે ફરિયાદી છે તે ફરિયાદીને ખાસ કરીને ટેબલ પર બેસાડી અને તેના કાન પકડી તેને માર મારવામાં આવી રહ્યો છે ત્યારે બીજી તરફ તેની સાથે ગાળો બોલી અને અભદ્ર વર્તન પણ કરવામાં આવી રહ્યો છે સવાલ એ થાય કે કરોડોની વાતો ત્યાં થઈ રહી છે પણ બીજો સવાલ અહીંયા એ થાય કે શું આ તે કંપનીમાં એચઆર છે તો પછી એચઆરને શું કામ માર મારવામાં આવ્યો જો કદાચ પૈસાની કોઈ લેતી દેતી હોય તો પૈસાની લેતી દેતીમાં પોલીસ ફરિયાદ તમે કરી શકો તેના પરિવાર સાથે તમે વાતચીત કરી શકો આ તમામ પ્રકારની કાર્યવાહી જે છે તે કાયદાકીય કાર્યવાહી તમે કરી શકો છો પરંતુ માર મારવાનું

Yeah, मैं अभी बैठा था फोड़ी पे तो ये पांच तारीख की बात है पांच तारीख की दोपहर को साढ़े चार के ऐसे बीच में मुझे बुला के मारा गया है लाइट बंद करके भी मारा गया है मारा गया है लाइट बंद करके भी मुझे मारा गया और गालियां दी है बहुत गंदी गंदी गालियां भी दी है किस बात के लिए दिए मुझे खाली ये पूछना है और मारा क्यों है वजह पूछना है कि मारा क्यों है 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 मुझे ये है। अच्छा, देखा जा रहा सीसीटीवी फुटेज में कि थप्पड़ भी मारे जा रहे हैं आपके कान भी पकड़े आ, जा रहे हैं बिठा कर भी मारा आ, उठा आ, कर भी आ, मारा आ, वहां पर कुछ पैसों की सीसीटीवी में देखा कि पैसों की भी कुछ बात हो रही है तो ये पैसों की बात क्या है कौन से पैसों की बात है और ये जो बिजनेस की बात है वो सब क्या बात है जो पैसे की बात है वो उसमें मेरा कुछ तो लेना देना है ही नहीं है उनने पता नहीं क्यों मेरे पे नौ करोड़ का बोला कि नौ करोड़ का मेरे पे हिसाब दे मैंने बोला मैं एकदम मारूली एच आर मेरे पे मैं कहा तुम्हारे नौ करोड़ रुपए लेके बैठूंगा मैं तो जॉब करने वाला बंदा हूँ जॉब वाले बंदे को ऐसे मारा है बहुत बहुत खतरनाक मारा है गंदे तरीके से मारा है बहुत गंदे तरीके से मारा है ये कितने बजे की बात है क्या आपने वहां सामने से गए थे या उन्होंने बुलाया था क्या पूरा मामला था अंदर ऑफिस के अंदर क्या पूरा मामला बना और जिसने मारा उसका नाम क्या था और कितने लोग थे वहां पर मामला ऐसा था कि मैं पहले स्टोर पे बैठा था काउंटर पे काउंटर पे मेरे को कॉल आया एक जीतू भाई है उनका स्टोर है यूनाइटेड एटीन का तो वहां से उनने मेरे को कॉल किया कि अपने भाड़ा का क्या हुआ जो रेंट पे करते है तो मैंने बोला वो रेंट पे तो निश्क भाई करते हैं उनसे एक बार बात कर लो आप तो उन्होंने मेरे को बोला कि एक बार मेरे को बात करा दो तो मैं गया कैबिन में बात कराने के लिए तो जो निश्क भाई थे उनने तो मेरा फोन बात की नहीं उस इंसान से कॉल भी चालू था फिर मेरे को ये हर्षिल जो है हर्षिल हर्शिल परमार उनने मेरे को बुलाया कि इधर आ तो मैं गया मेरे को लगा कुछ ऐसा काम होगा ऐसा तो मैं गया जाने के बाद मेरे को उनने बोला कि ये किसका कॉल है तो मैंने बोला ये आईटीओ वालों का कॉल है तो बोले क्या बोल रहा है तो बोले रेंट पे करने का है वो तो उन्होंने कुछ ऐसा सुना नहीं और फोन काटने के बाद मेरा गर्दन पकड़ा गर्दन पकड़ने का टेबल होता टेबल पे रखा और तीन चार पांच झापट मारे झापट मारने के फिर गालियां दी गाली देने के बाद फिर बोले कि 9 करोड़ का ये सब का मेरे को हिसाब दे मैं बोला ये मैं कहाँ से हिसाब दूंगा ये तो मेरा लेना देना भी नहीं है तो आपने मेरे को मारा क्यों अच्छा जिस वक्त मारा क्या उस वक्त वो नशे में दूध थे या फिर और कोई दिक्कत थी उनको हाँ वो नशे में पूरे दूध थे तो दारू पी रहे थे अंदर दारू पी रहे थे वो लोग दारू पी रहे थे और पूरे नशे में दूध थे पूरे और उसमें टोटल वहां पर ऑफिस के अंदर दारू દો ઓફિસ મે दारू दारू પી રહેતે એ લોકો ચોકસથી તો એક તરફ હરસંગ ભી ગૃહ રાજ્ય મંત્રી એવું કહેતા હોય છે કે दारू વેચવા વાળા અને લાવવા વાળા તમામ ઉપર અમે કાર્યવાહી કરીશું પરંતુ એક ઓફિસ ની અંદર दारू ની મહેફિલ ચાલે છે તેવું એ ભાઈ એક્સેપ્ટ કરી રહ્યા છે હરશીલ નામના વ્યક્તિ પર ત્યારે સવાલ એ થાય કે ચાંદખેડા પોલીસ સ્ટેશન હદ વિસ્તારમાં ક્યાંથી આયો दारू पूरा મામલો જો બના اس کے બાદ क्या हुआ फिर किस तरीके से और मारा गया और लाइट बंद करने के बाद मुझे मारा गया राइट लाइट बंद करने के बाद उनके पास पिस्तौल भी थी वो पिस्तौल मेरे कनपट्टी में रखी थी कि मैं देखो है ना मार डालूंगा मेरे पे सीधा कनपट्टी में रखी थी और मेरे को मार डालेगा मैं तो पूरा डर गया था कि इनको लाइसेंस लाइसेंस वाली गन दी किसने और कैसे दे दी इन लोग को अच्छा मतलब उनके पास लाइसेंस है गन वाली गन वाली है लाइसेंस वाली गन है उनके पास लाइसेंस वाली गन है मतलब वो किसी के सर पे भी रख दे हाँ ऐसा है कि किसी के भी सर पे रख देंगे आपके सर पे रखा मेरे सर पे रखा था वो कैमरे में दिख नहीं रहा था क्योंकि मैं कौन क्या मार डालूंगा मैं देखो आज ही मार डालूंगा और इधर ही तो ऐसा कैसे हो सकता है प्रियांशु बिना कोई वजह कर आपको कोई बुलाकर कैसे मार सकता है हालांकि सीसीटीवी में दिख रहा है मारता लेकिन कोई बिना कुछ तो कारण ऐसा रहा होगा या फिर आपकी पुरानी कोई रंजिश रही होगी उनके साथ उनसे मेरा इतना मिलना जुलना होता ही नहीं है रियली मैं बोलू मैं आपको बोल रहा हूँ मैं रियली में मिलना जुलना होता ही नहीं है पता नहीं क्यों मारा वो बहुत गुस्से में थे वो मेरे को बहुत मारा उनने बहुत और आज मारा, रहा है। मारा है क्या करके पी के मारा है दारू पी के मारा है दारू पी के मारा, है। पीके मारा है। आज, आज आप हॉस्पिटल गए थे क्या कहा डॉक्टर हॉस्पिटल में गया था मैं कान दिखा तो उन्होंने बोला कि ज्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं है पर आपको जो मारा गया है कान पे तो थोड़ा यहाँ पर है तो दवाई दी है वो दवाई अभी मैं खा रहा हूँ अभी चालू ही है એય એસએમએસ ચોક્કસિત બતાવીએ તે હોસ્પિટલ જઈને આવ્યા છે અને તે કાગળ ચોક્કસથી બતાવી રહ્યા છે कानમાં તેમને સાંભળવામાં કઈક પ્રોબ્લેમ થઈ રહી છે તેવું તે ચોક્કસથી કહી રહ્યા છે અને એટલા માટે તે ત્યાં ગયા હતા એક આખરી સવાલ પ્રિયાંશુ કે કેટલા સાલ સે આબ જોબ કરતે હો ઉસ જગ્યા પર ઓર આપ ઉનકો કેટલા સાલ સે જાણતે હો મે 2 સાલ સે જોબ કર રહા હું ઓર મે ઉનકો જાણતા નહી વો એક ઓનર કે ટાઈપ પે ઓનર મેં હું સે જ્યાદા વાત નહી કરતો मेरा ज्यादा कर बात किसी और से ही होता है जो मेन है सागर सर इन लोग से बात होता है तो पिता छे बातचीत आपका क्या नाम है और आपको पूरे मामले पर पता चला आपको क्या रिएक्शन इस मामले पे था आप क्या कहना चाहेंगे आपके बेटे को बहुत बुरी तरीके से वो लोग झापट वगैरह भी मार रहे थे मेरा क्या है मैं तो मतलब गांव में था अभी क्या बोले इन साल गुंडे इतने हो गए कि अच्छे लोगों को मारते हैं बोलो ए, इन लोगों को इन्होंने मतलब पिस्टल दे रखी है गुंडों को अच्छे आदमी के लिए कुछ भी नहीं आज मैं भी भारतीय जनता पार्टी से ही हूँ मैंने अपना जीवन पूरा वोट नरेंद्र मोदी जी को ही दिया है मैंने किसी पार्टी को भी नहीं दिया बताइए आप क्या कसूर है मेरा मैं मैं भारत नागरिक नहीं हूँ तो बोलते हैं कि भैया जी को मानना है अरे भैया जी का नागरिक तो भारत का नागरिक नहीं है मैं भी एक भारत का तो नागरिक अब क्या पुलिस स्टेशन पुलिस जी मुझे केवल सच्चाई सच्चाई का का मुझे मुझे मेरे बच्चे की सच्चाई का, मुझे वो चाहिए इंसाफ में चांदेड़ा पुलिस से भी आग्रह करता हूँ गुजरात के मंत्री जी से भी आग्रह करता हूँ और सभी भाई बहनों से भी आग्रह करता हूँ अपनी समाज से भी आग्रह करता हूँ कि मेरे बच्चे को इंसाफ अगर मेरा बच्चा अगर गलत है तो कोई भी आके मेरे बच्चे को मार जा मुझे गम नहीं होगा पुलिस स्टेशन आप आए थे पुलिस ने कम्प्लेन किया और बच्चा चांद घेरा पुलिस स्टेशन में वहां से बताया कि मोटेरा में आपका है मैं आज छह दिन से जब से भटक ही रहा धूप में फिर रहा हूँ मेरी हालत देख लो कैसी मगर अभी तक पुलिस से मुझे कोई डर लग रहा है कि कम्प्लेन करने के बाद भी अगले आने वाले समय में अगर बेटे को कुछ होता है अरे तो डर नहीं लगेगा आज मेरे आज मेरे बच्चा है मेरे बच्चे को पूछो मैंने कैसे पाला है आज मैं मजूरी करता हूँ मजदूरी करता हूँ एक लड़का ते माता से आप आए। आपने ने की है चौबीस घंटे में आपको हम जवाब देंगे पर चौबीस घंटे हो गए कोई जवाब नहीं आया फिर मैं ना दूसरे दिन आई चौबीस घंटे के बाद तो इन लोगों ने बोला कि आपका ना मोटेरा पुलिस चौकी है तो मैं वहाँ पे गई तो वहाँ पे ना बैठी रही उनने ना सर ने फोन ऑन किया उन्होंने बोला कि आ रहा है तो वो बोलता है हाँ मेरी माँ बीमार हो गई है मेरा ना ये हो गया वो हो गया अभी या यहाँ पे है नहीं है ऐसे फोन कर करके वो लोग थक मैं थक गई फिर मैं उधर गई नहीं पर फिर मैं इधर ही आई हूँ पुलिस चौकी तो पुलिस से आपने नहीं कहा कि अगर मेरे बेटे को कुछ होता है तो जवाबदार कौन देखा? मैंने बोला तो उन्होंने बोला आप तसल्ली रखो मैं ना इंसाफ दिलाऊंगा तो ना इंसाफ दिलाऊंगा तो मैंने बोला कब दिलाओगे आज मेरे बच्चों को तो आज मारा उसके पापा भी नहीं है मैं अकेली ही आई थी यहाँ पे प्रियंशु पुलिस स्टेशन आप आए हो पुलिस को आपने कम्प्लेन भी किए आपको डर लग रहा है कि भाई जब ऑफिस में बुलाकर इस तरीके से मार दिया तो आने वाले समय में भी अगर हाँ ah, अभी भी डर लगी रहा है ना अभी तो चलो अभी मैं अकेले कहीं जा भी नहीं, नहीं, नहीं सकता कहीं नहीं जा रहा अभी पांच दिन से मैं अकेला कहीं भी नहीं जा रहा हूँ पापा मम्मी को साथ में लेके जा रहा हूँ पापा मम्मी भी बोल रहे हैं कि इनके चक्कर में हम लोग अकेले अकेले भी कहीं नहीं जा पा रहे पहले मैं अकेले भी जा सकता था ऐसे लोग के कारण मैं अकेले भी नहीं जा पा रहा हूँ पहले तो लड़कियों का ऐसा था अब लड़कों का ऐसा हो गया है तो क्या कहना चाहूँ उस वक्त अगर जो मामला हुआ उसके अंदर वहां पर और भी कोई लोग थे देखा जा रहा है सीसीटीवी में तीन चार लोग है जो छुड़ा भी रहे है, नहीं किया है। चार पांच लोग थे पांच लोग थे उन लोग कुछ ने भी बचाया नहीं है दैनिक भाई थे निशक भाई थे फिर क्या बोलते हैं ये इस तरीके से क्यों क्यों मार रहा था कुछ लग रहा है? मेरे को लग रहा है मानतलिक तो एकदम पागल को लग रहा है वो है क्योंकि वो ही पागल लग ही रहा है कि पागल ही है क्योंकि एकदम ऐसे कैसे मार रहा है जंगली की तरह को मार रहा था नाखून वाखून पूरा नोच के रख दिया मेरे कान वान को पूरा पूरा नोच के रख दिया आप देखिए पूरा नोच के रख दिया यानी एकदम क्या करो कहना चाहोगे चांदखेड़ा पुलिस चांदखेड़ा पुलिस को यही करेंगे की मेरी विनती है की आप ये जल्द से जल्द करिए कार्यवाही करिए और उसको है ना पकड़ के जेल में डालिए और आगे तक आगे जितना हो उतना लेके जाइए क्योंकि इन लोग को आपने गन दे के रखी है बोलो लाइसेंस की मेरा, थी तो जी मेरा, क्या मेरा भी कहना ये है कि आज अगर मेरे बच्चे को या मेरी बीबी को या मेरी बच्ची को कुछ होता है तो ये चांद खेड़ा प्रशासन की मदद मुझे चाहिए क्योंकि ये तो गुंडे लोग हैं मतलब कभी भी कुछ भी कर सकते हैं ચોકસિયા પરિવાર છે ચાંદખેડા પોલીસ સ્ટેશન ખાતે પહોંચ્યું છે તેમણે એક અરજી કરી છે નવ તારીખે અરજી કરી છે અરજી તે ભાઈ લઈને હાથમાં ઉભા છે અને આ જે પ્રિયાંશુ નામનો ફરિયાદી છે તેને હર્શિલ નામના વ્યક્તિ પર અરજી કરી છે અને અન્ય ચાર લોકોના લગભગ નામનો તેણે ઉલ્લેખ કર્યો છે ત્યારે સવાલ એ થાય કે આવી રીતે નિર્દયતા નિર્દયતાપૂર્વક કેવી રીતે તે માર મારી શકે હાલાકી જો કોઈ પ્રકારની ઘટના બની હોય પાવરથી તેની ધોલાઈ કરવામાં આવી તેને નિર્દયતા પૂર્વક થી માર મારવામાં આવ્યો અથવા પોલીસ પ્રશાસનનો કોઈ પણ ડર નથી કારણ કે પૈસાનો પાવર છે તે પણ સૌથી મોટો સવાલ છે આ પ્રિયાશી નામનો ફરિયાદી તે આક્ષેપ કરી રહ્યો છે હર્ષિલ નામના વ્યક્તિ પર કે માનસિક રૂપે બીમાર હોય તેવું તે વ્યક્તિ લાગી રહ્યો છે પરંતુ પોલીસ તપાસનો વિષય છે યથાવત જોવા મળી રહ્યો છે તો કયા પ્રકારની કાર્યવાહી આવનારા સમયમાં જોવાનું વિષય રહેશે શું કાર્યવાહી કરવામાં આવશે કે પછી મોટા મોટા નબીરાઓને જેમ છોડી દેવામાં આવે છે એમ છોડી દેવામાં આવશે એ પણ આવનારા સમયમાં જોવાનો વિષય રહેશે परिवार कई रही जो कदाच कई संभावना घटना घटे छे, तो ते जवाबदार जो आरोपी पक्ष नो जवाबदार रहे ते मोटी सवाल क्या मैं ऐसा कहना चाहूंगा कि उनके सपोर्ट में बहुत लोग हैं और एक है जगदीश चावड़ा वो है वो उनके सपोर्ट में है तो उनको भी देखना आप कौन है जगदीश जगदीश चावड़ा मेरे को नाम नाम पता है मेको पता नहीं वो क्या कैसे पता चला जगदीश चावड़ा वीडियो कॉल पर मेरे को जब मार रहे थे तब दिखाया था वीडियो कॉल किया था और दिखा के मेको मार रहे क्या वीडियो कॉल मैं चावड़ा नहीं थे, रहे चावड़ा को, कौन है आपको पता है तो चावड़ा चावड़ा। चावड़ा नहीं हूँ चौकस थी वो नहीं जानते हैं ऐसा कह रहे हैं लेकिन ये तमाम विषय पुलिस तपास का विषय है अब ये देखना रहेगा कि कौन है ये जगदीश चावड़ा ये भी पुलिस तपास का विषय है और हालांकि पुलिस અમે આપને બતાવી રહ્યા છીએ કયા પ્રકારથી તે કાન પકડીને મારી રહ્યો છે તે પણ સૌથી મોટો સવાલ છે કારણ કે કોઈ પણ પ્રકારની શરમ નથી આવતી આ વ્યક્તિને કે આવી રીતે તે માર મારી રહ્યો છે પૈસાના પાવરમાં ડૂબેલો છે આ વ્યક્તિ કે પછી પોલીસનો ડર નથી જો પોલીસ નો ડર નથી તો પછી પોલીસ નો ડર આ લોકો ની અંદર બેસાડો ચોક્કસ થી જરૂરી થઈ જાય છે કારણ કે આ કાયદા પ્રક્રિયા થી ચાલતું છે દેશ સંવિધાન થી ચાલે છે ન કિલ્લુખા તત્વો થી કેમેરા પર્સન રૂષિન સાથે પ્રેમ ચૌદ સમય રિપોર્ટ અમદાવાદ